देखो, अगर आपके फ़ोन में भी ऑटोमेटिकली वॉल्यूम यहाँ पर कम हो जाता है या फिर कॉल आने का समय या फिर ऐसे भी अगर आपका वॉल्यूम यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम आ रहा है या कम हो जाता है, तो कैसे इसे फिक्स करना है आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पर ये बता दूँ कि ये होने का क्या कारण होता है, ठीक है? यहाँ पर देखो, कई बार आप हेडफ़ोन वगैरह यूज़ करते हो ना, तो उसमें आप वॉल्यूम को एडजस्ट करते हो, कम-ज़्यादा यहाँ पर करते हो। उसके बाद अगर वो आप ईयरफ़ोन को निकाल देते हो, ब्लूटूथ को हटा देते हो, तो जाकर आपका वॉल्यूम उसी जगह पर रहता है। एंड कई बार कॉल आने से या फिर आप म्यूजिक वगैरह सुनते हो, कुछ भी कंडीशन में वॉल्यूम आपको कम लगता है, ठीक है? तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चेक कर लेना होता है कि आपका वॉल्यूम फुल है या नहीं है, ठीक है? 2-3 सेटिंग है यहाँ पर जो मैं आपको बताने वाला हूँ, और एक एक्स्ट्रा चीज़ है जो आपको जानकर रखना चाहिए, वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताऊँगा। उसे करने से आपका फ़ोन का वॉल्यूम जो है वो डेफ़िनेटली इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है? यहाँ पर देखो, सबसे पहले तो आपको अपने वॉल्यूम बटन को प्रेस करके चेक कर लेना होगा। इस तरीके से ये देख पा रहे हो, ये जो यहाँ पर स्लिप आपको फुल कर देने से नहीं होता है, ठीक है? आप यहाँ पर सिंपली इस तरीके से आपको प्रेस करना है, एनी डॉट यहाँ पर मिल रहा है, इसमें यहाँ पर टैप करना है। अब देखो, यहाँ पर टैप करते हो तो यहाँ पर आपके सामने जो वॉल्यूम का आ रहा है 3 ऑप्शन, ये सब चीज़ आपको फुल कर देना है। अगर आपको फुल वॉल्यूम चाहिए तो ये फुल कर देना है। कई बार ये कम ज़्यादा यहाँ पर सिंपली हो जाता है, ठीक है? तो फर्स्टली आपको ये कर लेना होगा। सेकंड, यहाँ पर आपको चले जाना है अपने सेटिंग वाले ऑप्शन में, ठीक है? सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली आना है साउंड एंड वाइब्रेशन। अब उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे, ये जो तीनों लाइन है ना, ये आपका बिल्कुल फुल होना चाहिए। फुल होने से यहाँ पर आपका वॉल्यूम पूरा फुल आने वाला है, ठीक है? एंड ये चेक कर लेने के बाद आपका अगर कॉल में यहाँ पर वॉल्यूम कम सुनाई देता है या कॉल आने से आपका रिंगटोन कम सुनाई देता है, तो उसके लिए यहाँ पर देखो, सिंपली आपको सर्च करना है। एंड सर्च में आपको यहाँ पर सिंपली वॉल्यूम लिख देना है, ठीक है? देखो, जैसे यहाँ पर मैंने वॉल्यूम लिखा ना, अब यहाँ पर देखो आ रहा है कि आपके सामने ऑप्शन इंक्रीजिंग रिंगटोन वॉल्यूम। देखो, यहाँ पर जैसे मैं टैप कर रहा हूँ ना, ये आपको चेक करना है कि अगर आपके मोबाइल में ये वाला ऑफ होगा ना, तो आप क्या करोगे, फटाक से इसे ऑन कर दोगे इस तरीके से, ठीक है? ऑन कर देने से यहाँ पर आपका अगर फ़ोन आएगा, आपका रिंगटोन जब बजेगा, तो आपका वॉल्यूम यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा सुनने को मिलने वाला है, ठीक है? एंड ये सारी चीज़ करने के बाद भी अगर आपका वॉल्यूम कम ही आ रहा है, अच्छा से आपका वॉल्यूम वर्क नहीं कर रहा है, मतलब साउंड क्लियर नहीं सुनाई दे रहा है, कम सुनाई दे रहा है, तो आपको अपने मोबाइल की जो स्पीकर्स है, यहाँ पर स्पीकर्स रहता है, आपको चेक कर लेना होगा। उसे यहाँ पर आप देखोगे, अगर कोई गंदा वगैरह कुछ डस्ट वगैरह तो नहीं है, तो आपको उसे यहाँ पर सिंपली साफ़ कर लेना होगा। ये जो होल्स दिया गया है ना, ये होल से आपको गंदगी को बाहर निकाल दोगे, तो आपका यहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाने वाला है एंड आपको साउंड क्लियर और ज़्यादा सुनाई देने वाला है, जैसे आपको पहले सुनाई देता था।